मित्रों हम भूल चुके हैं रास्ता। भाई आखिरी पास्ता चप्पल तो बताएंगे महावीर राणा के कराटों के बारे में। बताएंगे परवीन के कराटों के बारे में। और भाई परवीन जी ने स्पेशली क्या क्या बनवाया था कि बिना चीनी की बनानी, लेकिन चूंकि हमारे पायलट अनुज राणा जी उधर बैठे हुए थे ना, पता ही नहीं चला। हमने क्या चीनी डलवाई इन्होंने देखा कि चीनी तो इसमें ही नहीं, तो इसमें चीनी डलवाई। चीनी डाली, चीनी वाला बढ़िया लग रहा हो वैसे ही, बेकार बनवाया उन्होंने मसाले वाला वाले। तो हमने बहुत समय रहते अपने दर्शन कर लिए और अब तैयारी है नैनीताल चलने की। और नैनीताल में स्टे करेंगे। पहले तो चाय पीनी पड़ेगी। चाय पी 15 तारीख को विशेष कार्यक्रम है ना कोई। हाँ, ये इसका वार्षिकोत्सव है। ये वार्षिकोत्सव है इनका हर जून में, और ये 15 जून में है उसका बिल्कुल। और ये बहुत ही बढ़िया दर्शन। हाँ सर, उसी पे आगे से वार्षिकोत्सव है। सही समय से दर्शन करके लौटते हुए तो देखिए भाई महावीर राणा जी ने भी चाय नहीं पी, बल्कि चीनी पी के और बीपी लो कर लिया। हमने इनका बीपी अप करने के लिए नमक डलवाया था खाली। परवीन ने इतना जोर देकर कहा था कि बिना चीनी की, बिना जी। अच्छा, काकड़ी घाट धाम, ये विवेकानंद जी का भी तपोस्थल। और अब सीधे चलते हैं। मैं ये तो कह रहा, परवीन ने तो जोर लगाया बिना चीनी का, बिना चीनी का। ना चीनी तो है नहीं भाई इसमें। और अब चलते हैं नैनीताल। आपका स्टे नैनीताल और सुबह वापस सहारनपुर। जाम की स्थिति। कितने मिनट का जाम भाई? 10 मिनट 20 मिनट का जाम। 20 मिनट में चाहे तो हमारे पायलट एक नींद ले सकते हैं। ये अपनी आंखें मलते हुए जाम। कितनी देर से भाई जाम में हम हो गया? जाम की स्थिति बड़ी खराब है। जाम में हमें हो गया कितनी देर होगी? 35 मिनट से जाम में हैं। और भाई हमारे जो पायलट हैं उन्होंने 4-5 गाड़ियों को पीछे छोड़ा। लोगों की गालियाँ खाई होगी शायद। ये नहीं 1-2 हैं। अभी अंधेरा जा रहा सामना की गाड़ी में। कहीं कौन से पॉइंट है जो बता दोबारा? बता तो सही। एक तो सुसाइड पॉइंट, मैंगो पॉइंट और सुसाइड पॉइंट। वो तेरा कौन सा था? बनाना पॉइंट है। मुर्गी पॉइंट कहाँ? मुर्गी पॉइंट में तो खाया तुम खाना। सारे पॉइंट दिखाए जाएंगे तो भाई साहब। ये देखो बड़ा खतरनाक दृश्य था भाई, नीचे था बाजार। लेकिन शाम का मौसम सुहावना हो चुका है। नैनीताल की ओर हम बढ़ चुके हैं, इवन पहुंच चुके हैं। झंडे पुराने हो गए, बदल दो सालों झंडे। जून के महीने में सर्दी अपनी तरफ सीमा पर है। अच्छा, उसके बाद और हम नैनीताल की सीमा पर हैं। लोको पायलट इंतजार करते हुए लेफ्टिनेंट महावीर सिंह राणा, को पायलट भाई सुबोध कांत साहब। देखिए हमारे पायलट महावीर राणा जी ने लगा लिया चश्मा। और भाई पीसी को टेंशन होगी, कहने कहीं आगे झपकने जा। आगे झपकते दिखने के लिए मतलब इतनी परवीन को दिखनी जरूरी है। परवीन का पूरा फोकस ऐसी बात पे कि पायलट सो ना जा। अगर चश्मा भी ना हुआ, अंकल झपकने में इतना टाइम लगा था। हाँ, पलक झपकने में तो कोई बचा लगा, फिर कुछ नहीं बचा। अंकल देख के बचा लगा मुझे। ये एकदम बुद्धि वो कर देगा अच्छे से। मित्रों हम भूल चुके हैं रास्ता। भाई आखिरी पास्ता चप्पल तो पहले आता कम से कम। रास्ता भूल चुके हैं। 13 किलोमीटर 15 किलोमीटर। गूगल आंटी हमें बार बार कंफ्यूज कर रही है। और भाई पीसी अंदर रह गए। हाँ, लग तो रहा है सही। अब नैनीताल नहीं, मैं इसकी तरफ देखी ना, इसलिए मैं पहले नीचे देख रहा कहाँ है नैनीताल है कहाँ। लेकिन ये बढ़िया हवा, बहुत अच्छा मौसम। भाई महावीर राणा जो हमारे पायलट हैं गाड़ी के, विश्राम की मुद्रा में गोड्डी ढा चुके हैं। और बाबा का ढाबा यहीं पास में ही है। अब इसमें कोई बाबा है नहीं,
वो तू अंदर चल इसके, नहीं तू चल इसके अंदर। भाई साहब लोटा भी उल्टा लटका रखा। ये इस समय यहाँ बड़ी अच्छी हवा चल रही है मौसम। अरे बाबा के ढाबे में लोटा भी उल्टा लटका रखा, जाके देख तो अंदर ठंडी हवा। आज भाई सुबह का कहना है कि यहीं टेंट लगाओ और यहीं बरस जाओ। बाबा के ढाबे में रहेंगे। बाबा के ढाबे में कोई है नहीं वैसे इस समय। आओ दिखाएं तुम्हें कहाँ है बाबा के ढाबे की स्थिति। न दे आ तो अंदर को एक बार। ये बाबा का ढाबा जो बंद पड़ा हुआ है और ये बहुत बढ़िया जगह। यहाँ आओ भाई, यहाँ व्हाट ए हाइट, क्या खूबसूरत नज़ारा, खूबसूरत मौसम। भाई वाह, मज़ा आ गया। भाई राजीव चश्मा उतार दिया। सुबोध सिंह इस समय सारे पक चुके हैं आई थिंक। सब तेल से निकल लिया सारा। यही नैनीताल। ताल कहाँ है? नैनीताल का कुछ आता पता नहीं, हम कहाँ हैं इस टाइम हमारा भी नहीं पता। बाकी वो हमारी गाड़ी और कहाँ है महावीर रौनक आगे बैठ के आराम से ढाबा के पीछे हैं। चलो खैर जैसा भी होगा भी देखते हैं। जिसमें खील खाल सी भरते हैं लो आजो पीसी चौड़ा कहाँ गए? आ जाओ भाई, फोटो रास्ता तो भूल ही गए, जो कुछ होगा देख की जाएगी। खींचना जाओ। नैनीताल का रास्ता गूगल आंटी ने बुलवा दिया। अब होटल तो जब मिलेंगे जब रास्ता पता लगेगा। मेरे हिसाब से तो गाड़ी मोड़ के इधर को निकल लो। रास्ता भूल चुके हैं 5 आदमी, 5 सुबोध का मुंह। और मैं इधर को आ रहा था इस वजह से पंचमुखी हनुमान जी हूँ। सुबोध हमें सही रास्ता मिल चुका है नैनीताल का और हम रुके हैं पानी पीने और चाय पीने के लिए। और रास्ता यहाँ से 11 या 17 किलोमीटर लगभग। क्या चाय और पानी और नैनीताल का रास्ता। नो एंट्री हो चुकी है हमारी। नैनीताल में एंट्री कर दी बंद और अब रुक गए बाहर। अब अगर होटल बुक हो तो अंदर जाने की अनुमति है, नहीं तो यहीं पर रुकना पड़ेगा। हाँ अभी इन्होंने यहाँ नो एंट्री लगा दी है। नैनीताल जाने के लिए बंद कर दिया गया है रास्ता, क्योंकि हमारा होटल पहले से बुक नहीं था। सीज़न में आने का नुकसान देख लो। नो एंट्री, नो होटल, नो रूम्स। तो भाई मित्रों अंदर जाना मना और पहाड़ों पर आना मना। सीजन में बिल्कुल आना चाहिए कभी भी कहीं भी। इतनी दुर्गति देखो महावीर राणा जी लोको पायलट हमारे गाड़ी छोड़ के यहाँ खड़े, इतनी पब्लिक यहाँ खड़ी, सबकी एंट्री बंद। वीडियो क्यों बना रहे? नैनीताल के हम तल्ली ताल में खड़े हुए हैं और तल्ली ताल के बाद यहाँ से एंट्री बंद है। हमारा जो असिस्टेंट लोको पायलट है वो कहाँ जुगाड़ में लग रहा भाई। रात का दृश्य है और अब हम जा रहे हैं होटल अगर मिल गया तो। देखिए मित्रों गाड़ी की पार्किंग की सुविधा भी नहीं मिल रही है। और तल्ली ताल में मिली। तल्ली ताल ही हो ना, अरे नहीं तो कुछ और सा ताल है। लेकिन एक सुझाव भाई सुबोध की तरफ से कि कभी भी चप्पल ऐसे टाइम पे नहीं आना, ऑफ सीजन में आना। ना पार्किंग है ना कोई सुविधा है, सब परेशानी है। बहुत दुखी आदमी, बहुत दुखी। और उससे भी दुख की बात है साला कभी ऑफ सीजन नहीं होता। भाई ये खोल दो साथियों। नैनीताल की रात भाई पीसी आगे आगे चल रहे हैं हमारे। कयामत की रात है बाकी यार, दुर्गति की रात हो गया तो चलो खैर फिर भी ज़्यादा दुर्गति नहीं है। डराना पड़ा इसको थोड़ा सा। अच्छा बहुत मज़े की रात। भाई पीसी ने बताया अभी मज़े की रात है। और 2 ये हमारे लोंडे पीछे नैनीताल की सड़कों पे घूमते हुए। अभी जरा होटल का इंतजाम हो रहा है। कहीं पर आ गया हो?
खैर कुल मिला के अब जो इसका आनंद होगा वो सुबह की सभा में पता लगेगा। हेलो गाइस, अब हम आ चुके हैं होटल में और हमारे पायलट एंड को पायलट दोनों विश्राम की अवस्था में, क्योंकि गाड़ी नहीं संभालनी। किसी भाई बड़े खुश हैं क्योंकि बड़ी मुश्किल से होटल मिला और राजीव संडास के अंदर। और एक कमरा, ये जो रूम है ये दोनों जॉइंट हैं। ये जॉइंट रूम इस तरीके के हैं, इस रूम में फ़ैन नहीं है, लेकिन जहाँ फ़ैन है वहाँ बहुत ठंड है। अब कह सकते हैं कि एंड इज़ वेल ऑल इज़ वेल, कि रूम ठीक मिले हैं, रेस्ट होगा थोड़ा सा। अब हम लोग चलते हैं डिनर के लिए। और भाई महावीर राणा, एक सेकंड ब्लॉगर हमारे भाई पीसी तैयार हो चुके हैं। हम पहले ब्लॉगर के लिए काम करते हैं। भाई बड़ा मुश्किल काम है ब्लॉगिंग करना। लाइफ में क्रिटिसाइज करना आसान था, लेकिन आज पता चला कि ब्लॉगिंग करना कितना मुश्किल है। इस रूम के बारे में कुछ, इस रूम के बारे में टिप्पणी ये थी, हमने उसे कहा था बराबर वाले में फ़ैन नहीं है, उसने कहा फ़ैन तो ये भी बंद करना पड़ेगा। भाई सुबोध जी हैं, इनके पंच बीच में काम करते हैं और बढ़िया है, अच्छा है। और अभी हम जाएंगे डिनर के लिए। थोड़ा जल्दी जाना पड़ेगा चूँकि ये बंद होने वाला है 10:30 बजे तक, ये लॉक हो जाएगा होटल। और आप देख सकते हैं बाहर की स्थिति कैसी है, थोड़ा ऊंचाई पे हम लोग और नैनीताल का नज़ारा इसी। मतलब चलो भी जल्दी। और भाई हमारे देखिए पीसी, और ये रूम बहुत बढ़िया है, नो स्पीकिंग का बोर्ड, आराम कुर्सी, वाह भाई वाह। कमरा बंद कर दे, होटल रेस्ट। उधर भी है कुर्सी ऐसी। 104 बंद कर दे दरवाजा, ये रह गए भूत अंदर हमारे वाले। साहिल सुजन, ये है इसका होटल का नाम जहाँ हम लोग ठहरे हुए हैं। और हमारे पीसी चोपड़ा और बाकी सब ढलान पर हैं, हम खुद ढलान पर हैं। ये है नैनीताल का माल रोड और यहाँ पर प्योर वेजिटेरियन होटल, गिनीस होटल, चन्नी राजा, दो हैं ये बराबर बराबर में, वही अलग अलग होटल। आओ देख लो इसमें, यहाँ भी देख लो। और अब हम आ चुके हैं डिनर के लिए, है भाई पीछे अंदर घुस चुके हैं। चलिए तो फ्रेंड्स, हमने भोजन कर लिया। कहाँ गया हमारा मित्र वाला जोरा, आ जा। भाई सुबोध की फरमाइश पे हम लोग जा रहे हैं कढ़ाई का दूध पीना। और परवीन तू क्या लेगा भाई? आइसक्रीम है? खमीर लेगा या शेक लेगा? अब हम आए हैं यहाँ नेगी जी के यहाँ, नेगी रेस्टोरेंट वेजिटेरियन के पास। दूध, केसर का दूध पी रहे, केसर बादाम, भाई राजीव और सुबोध ने लिया बिना चीनी का दूध। देखो इसमें ये अभी सुबोध जो है उसमें चीनी के बदले छुआरे काजू वाजू सब रखवा लेगा इससे। सुबोध क्या ले रहा है उसके बदले में, चीनी के बदले में? हैं मलाई ज़्यादा ले रहा क्या चीनी के बदले? उसके अशोका वाले की तरह कहने एक मैंगो शेक बिना आइसक्रीम का, कहने लगा इसकी आइसक्रीम मेरे वाले में डाल दी है। पहाड़ी क्षेत्रों में बढ़िया इलाका, बढ़िया ऊंचाई पर बसा हुआ। ये देखिए इधर से इसका सीन, कितना ढलान, कितना इसमें स्लोप बना हुआ है। भाई महावीर राणा गए थे होटल देखने के, जब होटल देखने थे तब यहीं रुके थे और हम ऊपर देखने चले गए थे होटल। हाँ दूध आने वाला था, चिंता ना करो। केसर मिल्क आ चुका है, ये है बिना चीनी का। और ये शुगर वाले बच्चे बैठे दो पियेंगे, अपना अपना डालो। अपना अपना दूध लेने सब चल दिए। और भाई अब स्वाद है जैसा कैसा है। परवीन भाई का व्यू है, मिठा भी फिक्का है, वो भी होगा मीठा भी फिक्का ही। और जो हमारा फिक्का है वो मिठा है ना? बराबर कर दिया क्या? वो छुआरे खेल इसमें थोड़े से। मॉर्निंग एवरीवन, उठ चुके हैं हम, आंखें लगे हुए हैं। और ये भाई महावीर पीसी चोपड़ा है। मेरा तो पता नहीं, मतलब जैसे आते होंगे खराटे, इसके घर इसे स्टडी करवानी चाहिए अपने खराटों की। ओ भाई कोई और कह देता तो मैं मान लेता। नहीं ऐसा है, सस्ती पड़ जाएगी, दोनों करा लो तो। खराटों के विवाद।
अरे सुन तो ले इसे राजीव को कराटे इसे राजीव को कम समझ हाँ बताओ राजीव को कम समझ राजीव को कराटे कराटे का ये चल रहा कराटे मुझे तो पता नहीं खैर मैं तो पहला तो भाई इन्होंने पिक्चर अक्सर देखी अब मैंने बोला था तब तक तो ये कि मैं सोया ही नहीं करता है हाँ तब तक तो मैं सुनता रहा नहीं लेकिन फिर बाद में मुझे भी नींद आ गई जब 5 बजे में उठा ना उसके बाद भी तो खराटे हो सारी पता नहीं पूरे कराटे मारे इसका मतलब। चलो भाई कराटों के साथ सुबह का आगाज। नहीं एक तो राजीव भी कम नहीं है अरे यो भी 1 सेकंड में तो बोल रहा था कहने लगा चल फिर सो जा और फिर खराटे शुरू इसके आज के जैसे तुमने टीवी के एकरा बंद करा खड़े तो तभी आने शुरू हो गए थे तो 2 मिनट बाद ही वो मेरे होंगे वो तो राजीव था कराटे पूरे मारे पहला तो तुम कराटों का विश्लेषण हो चुका है सभी मित्रों का। और सारे कमरे की लाइट भी जलाई मैं कराटे का रात सुबह जाकर के लाइट खोलिया। तब तो मुझे नहीं पता आपकी क्या प्लानिंग है? चाय देख ले चाय चाय तो मंगवा लेंगे यहाँ से। बाद में क्या है ऑनलाइन चाहिए वो देख लो जिम हमारा जिम कार्बेट। चलो जिम कार्बेट नेशनल पार्क का पता करते हैं, बाकी मिलते हैं थोड़ी देर बाद। पट्टी पुट्टी उतार लो जरा। देखो भाई कमरे की हालत जोड़ जोड़ के थे भाई खाना पहले इनके देखो ये पुरुषों के कमरों की हालत देख लो तुम कैसी हो गए। ये देखो सारा सामान महावीर राणा जी चाय बना लिया तो चद्दर उड़ रखी ये देखो बिस्तर नीचे है और ये बराबर लोग क्या हाल है। ये है कमरा साफ सुथरा। ये पढ़े लिखे लोग थे। इन्होंने कमरे की स्थिति बहुत बढ़िया रखी। बाहर का व्यू बड़ा शांत। ओहो भाई वाह। महावीर राणा जी ने इसका कमरे का बहुत ध्यान रखा। बाकी बराबर वाले कमरे का ध्यान बिल्कुल नहीं रखा गया। ये देख लो साथियों, मैं और पीसी जा रहे हैं चाय पीने। बस इतना ही होगा अभी तो इसी की लाइन गुड मॉर्निंग। ये देखिए साथियों नैनी झील और ये नैनी पर्वत और नैनी मंदिर इधर ही है कहीं साइड में, अभी यहाँ से दिखाई नहीं दे रहा। और वो देखिए उधर थोड़ा सा शायद आपको दिखाई दिया होगा। और उसके बाद बढ़िया रास्ता, बढ़िया स्थान, ठंडा प्रदेश। ये है नैनीताल की ठंडी सड़क और इस पर प्रवीण ले रहा है गर्म चाय। ये है नैनी झील का दृश्य, बहुत ही खूबसूरत, बहुत बढ़िया। ये देखिए भाई प्रवीण जो है ना अभी तक नहाने भी नहीं पहुंचे। राजीव नाच के आ चुका है। मैं तो आगे अड़ा ले। ये महावीर राणा सुबोध सुबोध अबे नारी है क्या? वो कौन सी टंकी चला चल ना रहा कोई सी चला तो ठंडा नहीं अरे नहीं इधर निमाया आ रहा निमाया जा रहा वो गर्म आ रहा में क्या रहा। है इधर वाली से इधर वाली चलो अब इसके बाद हम प्लान तय कर लें अपना। इसके बाद भाई समेटो सामान और फिर किधर जो देख लो अबे बोटिंग कर लो। बोटिंग अभी हम निकलने की तैयारी में और डिसाइडेड प्रोग्राम कुछ है नहीं। राजीव तैयार, प्रवीण नहाने के लिए तैयार, महावीर राणा सोने के लिए तैयार, सुबोध महावीर राणा ना तो मजा आएगा। अब ये देखिए प्रवीण भाई बताएंगे महावीर राणा के कराटों के बारे में। और मुंह से निकाला था साल तू। और अब महावीर राणा बताएंगे प्रवीण के कराटे के बारे में। ये तो कराना हो रहा नहीं वो जब सांस आती है ना इसके मुंह से खोल के निकाल इसका निकाल। ये तो खतरनाक करा बता बता किस तरह। परवीन खराटे से लगा रहा था। इतनी आवाज थी इसकी। ठीक आवाज है। हाँ